I'm a mother, teacher, guide and a friend, and these are my life lessons. I'm Dr. Neeti Kaushik and welcome to my channel, Nitty Gritty with Dr. Neeti Kaushik. Namaskar. Welcome to Nitty Gritty with Dr. Neeti Kaushik, and a very big thank you to each one of you for your love, for your faith, support and liking this channel. If you are new to the channel, I must tell you that I'm an educationist by profession and I love sharing my life experiences with you. And try and help and motivate someone, perhaps the person probably who needs the help is touched or guided by anything from my experiences in my life. I'll be indebted to Almighty. And those of you who are old on this channel, I move each week, I try and give you two different aspects. So we have almost done with the chakras and I've started with the meditation now. It's only one chakra which is left, which I'll be taking up in the next episode. And yes, of course, I had promised you about numerology. So the next series, the short crisp series, is going to be about numbers 1 to 9, which is going to follow. Aaj wala episode jo hai, this is very, very different, but it is very important. Are you one of those who always strive or struggle to keep the relationships intact? Now, if I'm talking about relationship, what do you mean by relationship? Which relationship I'm talking about? Don't think ki relationship ka matlab ek hi tarah ka relationship. Husband wife ka ya love interest ka? Nahi. I'm talking of har tarah ka relationship. I'm talking about friends ke saath mein relationship. I'm talking about boss and subordinate relationship. I'm talking of co-workers as relationship. I'm talking of boyfriend, girlfriend wala bhi relationship. I'm talking of spouse relationship. I'm talking of siblings ka relationship. I am talking of relationship in general. Sometimes क्या होता है, जब भी हम किसी के साथ जुड़ने लगते हैं तो we are very curious to know about the other person. और हम उसकी हर चीज़ से जुड़ते चले जाते हैं, हम उसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं, पहचानना चाहते हैं, और हर एक उसकी छोटी छोटी चीज़ दूसरे person की हमें बहुत अच्छी लगती है. We cherish it, we love it. But over the period of time, जैसे जैसे इस relationship में आपकी affinity towards one another it grows, तो हम धीरे धीरे उसकी जो खूबियां हैं वो तो कहीं अस्त हो जाती हैं और खामियां नज़र आने ज़्यादा लगती हैं, और उसके बाद हमारी इरिटेशन शुरू होती है और वो रिलेशनशिप सूनर और लेटर ख़त्म होते हैं. सो दिस पर्टिकुलर एपिसोड इज़ गोइंग टू बी, और दिस पर्टिकुलर वीडियो इज़ गोइंग टू बी टॉकिंग अबाउट 8 सच इम्पॉर्टेंट थिंग्स विच यू नीड टू गेज इन योर रिलेशनशिप्स जनरली, आई एम सेइंग राइट, विच इज़ गोइंग टू एक्चुअली टेक योर रिलेशनशिप टू द नेक्स्ट लेवल. अब वो कैसे होगा? बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं, तो चलो लेट मी स्टार्ट. और एक इंट्रोस्पेक्शन है, आफ्टर एवरी पॉइंट व्हेन आई स्पीक जस्ट ट्राई एंड सी क्या वो मैं उससे रिलेट करता हूँ या करती हूँ. ऑल राइट, सो आई एम गोइंग टू बी कवरिंग वेरी इंपॉर्टेंट फीचर्स ऑफ हेल्दी रिलेशनशिप्स एंड दीज हेल्दी रिलेशनशिप्स, हाउ डू दे सस्टेन, हाउ डू दे सर्वाइव एंड हाउ डू वी टेक देम टू द नेक्स्ट लेवल आई हैव टोल्ड यू. सो फर्स्ट एंड द फोरमोस्ट, show closeness and trust. When I'm saying show closeness and trust, what do you mean by closeness and trust? Let them know that you are there for them. बहुत बार ऐसा होता है कि हम शुरू में बहुत ध्यान रखते हैं, we are very close, हम सुबह से शाम तक पूछते भी हैं, आसपास बात भी करते हैं, we keeping in touch, but over the period of time we stop doing that because we take each other for granted. The trust is there, no. The closeness is there, no. अरे उससे क्या कहना, वो तो मेरा अपना ही है, उसको क्या समझाना, अरे उसको क्या जताना या क्या बताना. No, please don't do that. Because आप एक चीज़ बताइए, आज ही सवेरे मुझे किसी ने कहा कि आप मेरी तारीफ़ नहीं करते हो. मुझे कुछ थोड़ा सा लगा अटपटा कि आपका तो सारा काम बहुत अच्छा होता है, फिर मेरे को तारीफ. And then I realized perhaps the person is right. हर रोज़ हर बार तारीफ़ नहीं की जा सकती, लेकिन कभी कभी वाली तारीफ़ ज़रूरी है. तो वंस इन अ वीक और वंस इन अ 10 days, आई थिंक इफ़ वी आर शोइंग दैट काइंड ऑफ क्लोजनेस और इफ़ वी आर शोइंग दैट काइंड ऑफ ट्रस्ट इन द अदर पर्सन, सो दैट द अदर पर्सन नोज दैट येस आई एम देयर फॉर द पर्सन, दैट विल मेक अ लॉट ऑफ डिफरेंस. सेकेंड इम्पॉर्टेंट, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट विच आई से, प्लीज़ गिव ईच अदर हेल्दी स्पेस. क्यों इतनी ज़रूरी है हेल्दी स्पेस की? आपको मैं एक एग्जाम्पल दूंगी.
दोनों हाथ में रेत ले लीजिएगा, दोनों हाथों में, एक इस हाथ में उठा लीजिएगा रेत, एक इस हाथ में उठा लीजिएगा, एक मुट्ठी कस के बंद कर लेना, कस के, और एक धीरे से संजो के रखना कि हाथ से गिरे नहीं रेत, राइट। जिसको आपने कस के पकड़ा हुआ है, आप थोड़ी देर में मुट्ठी खोलेंगे तो आपको बहुत ज़रा सी उस हाथ में रेत दिखेगी, और जो आपने हाथ को धीरे से पकड़ा हुआ है उस हाथ के अंदर आप देखेंगे वो रेत इंटैक्ट है। सो व्हाट वाज द मैसेज? द मैसेज वाज कि जब भी हम किसी भी रिश्ते को जकड़ने की कोशिश करते हैं, हम किसी भी रिश्ते के ऊपर अपना इख्तियार इतना ज़्यादा देने की कोशिश करते हैं, वो रिश्ते में अहमियत उतनी थोड़ी सी रह जाती है। लेकिन जब हम प्यार से इतना पकड़ते हैं कि पकड़ भी है और नहीं भी है, और उसको सांस आ रहा है, उस रेत को सांस आ रहा है, तो वो अपने साथ आपके साथ जुड़ी रहेगी, वो वहाँ से जाएगी नहीं। सो प्लीज़ अंडरस्टैंड, कोऑर्डिनेट, अंडरस्टैंड कि हाउ द रिलेशन इज बिटवीन द एग्जाम्पल दैट आई हैव गिवन यू विद द रिलेशनशिप्स दैट यू हैव। क्या आप, यू आर ब्रीदिंग अंडर द नेक और यू आर गिविंग सम लिबर्टी एंड सम स्पेस फॉर द अदर पर्सन? दिस वॉज नंबर टू। नंबर थ्री कि कीप योर एक्सपेक्टेशंस रियलिस्टिक। हमारे तसव्वुर में एक्सपेक्टेशंस बहुत डिफरेंट लेवल पे चली जाती हैं, राइट। मैंने एक्सपेक्ट किया कि तुमने मुझे जवाब दिया कि नहीं, मैंने तुम्हें अगर मैसेज किया तो मैं एक्सपेक्ट कर रही थी कि तुम तुरंत मुझे मैसेज का जवाब दो, नॉट थिंकिंग द अदर पर्सन मे बी वेरी वेरी ऑक्यूपाइड। अरे ऐसे कैसे हो सकता है? जब शुरू में तो हमारे रिलेशनशिप में तो सेकंड्स के अंदर जवाब आता था, तब तक तो मेरी कुच्ची पुई, मेरी आई डोंट नो द काइंड ऑफ वर्ड्स विच आई रीड ऑन द सोशल मीडिया। सो अगेन, सोशल मीडिया क्रिएट्स a false picture in front of you in terms of relationships. It showcases all the types of things which are happening which are not so. Please understand, मैंने आपको एक बहुत पहले example दिया था, जब एक कपड़े के ऊपर बहुत खूबसूरत हम embroidery देखते हैं तो हमें लगता है wow, what a work, what a piece of work. लेकिन उसी embroidery को जब हम उल्टा करके कपड़े को देखते हैं तो सारे knots और धागे वो सब नज़र आते हैं ना, तो वो कितना बुरा लगता है पीछे से। तो हर एक रिश्ता ऐसा ही है, वो जो सामने दिखाई देता है वो असली नहीं है। प्लीज़ मान के चलो, अगर अच्छा रिश्ता है, सही रिश्ता है, तो लड़ाइयाँ भी होंगी, झगड़े भी होंगे, प्यार भी होगा, सब कुछ होगा, चाहे वो दोस्ती में कैसा भी हो, बट इट कैन नॉट बी ऑल द टाइम गुडी गुडी एंड रोजी पिक्चर्स। इसीलिए क्या होता है, आर एक्सपेक्टेशंस रीच देयर। अच्छा, उसकी वाइफ तो उससे इतना प्यार दिखाती है, उसके लिए उसका हस्बैंड इतने गिफ्ट्स लेके आता है, उसके फ्रेंड ने उसके बारे में इतनी सारी बातें लिख दी, फेसबुक पे डाल दी या इंस्टा पे डाल दी या स्टोरीज या ये वो, और मेरे वाले ने तो कुछ किया ही नहीं। इसका मतलब देर इज़ समथिंग रॉन्ग विद माई पार्टनर, और देर इज़ समथिंग रॉन्ग विद माई बॉस, और देर इज़ समथिंग रॉन्ग विद माई फ्रेंड। नो, देर इज़ नथिंग रॉन्ग, यू आर लिविंग द रियल लाइफ। प्लीज़ लिव अ रियल लाइफ, दैट इज़ इम्पॉर्टेंट। तो एक्सपेक्टेशंस अपनी उस हिसाब से रखो जो जायज़ हैं, आप किसी और को देखते हुए अपनी एक्सपेक्टेशंस नहीं रख सकते। नाउ आई मूव टू द फोर्थ पॉइंट विच इज़ इम्प्रूव योर कम्युनिकेशंस, वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट। हम दूसरे की बात अपने दिमाग से सोचते हैं, उसके मन में क्या चल रहा है वो हम सोचते हैं। हु आर वी, वाई कांट वी कम्युनिकेट? गलतफहमियाँ ही तो होंगी ना, चीज़ें क्लैरिटी पे आ जाएंगी, या तो सोल्यूशन निकल आएगा या दूसरे की हिस्सा समझ में आ जाएगा। बट अगर हम बात ही नहीं करेंगे, अगर हम कम्युनिकेट ही नहीं करेंगे, तो हमें समझ कहाँ से आएगा? कैसे पता चलेगा कि उसके एक्चुअली मन में क्या था, या उसने क्या सोचा, या उसके दिमाग में क्या चल रहा था? प्लीज़ कंटिन्यू विद द कम्युनिकेशन। चुप रहने से चीज़ें खराब होती हैं, बातचीत करने से ही सॉल्यूशंस निकलते हैं। व्हेन आई एम सेइंग कम्युनिकेट विद वन अनदर, प्लीज़ अंडरस्टैंड दैट रैंडमली कॉम्प्लीमेंटिंग वन अनदर मेक्स अ लॉट ऑफ डिफरेंस। कभी गलती से या अचानक से कोई कॉम्प्लीमेंट आ जाता है ना, आप सोचो आपकी कोई तारीफ करता है आपको कितना अच्छा लगता है। बट अगर आपको कोई इंसान आपकी सुबह से शाम तक सिर्फ तारीफ करे जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा समथिंग रॉन्ग इज़ देयर, राइट। सो सिमिलरली इन कम्युनिकेशन, कहीं ना कहीं, कभी ना कभी एक आधा कुछ उसके बारे में अच्छा सा उसके सामने पर्सन के बारे में बोल देना बहुत बहुत हद तक मायने फ़र्क रखता है। सो कॉम्प्लीमेंट, कीप द कम्युनिकेशन इंटैक्ट। नाउ आई वॉज टॉकिंग अबाउट द फिफ्थ पॉइंट। वॉट इज़ द फिफ्थ पॉइंट? द फिफ्थ पॉइंट इज़ एक्सप्रेस पॉजिटिव एट्रीब्यूट ऑफ द पर्सन टू द अदर्स। आप आपस में ज़रूर बात करते होगे। मैंने अक्सर देखा है किसी इंसान के सामने दो लोग बहुत अच्छी बात करेंगे, अरे आप तो बहुत अच्छे हैं, आप तो बहुत अच्छे हैं। द मोमेंट दैट पर्सन लीव्स द प्लेस, इमीडिएटली दे स्टार्ट, अरे तुझे पता नहीं इसने ये भी किया, इसने ये भी किया, इसके साथ ये भी बुरा, इसके साथ ये भी बुरा। वेर आर वी, वॉट आर वी डूइंग नाउ? इफ़ आई एम स्टैंडिंग एंड लिसनिंग टू दिस,
आई इमीडिएटली से कि वॉट काइंड ऑफ अ पर्सन दिस इज, सामने कुछ पीठ पीछे कुछ, सामने कुछ, गलत, बहुत गलत है। अगर हम इस हैबिट में पड़ चुके हैं तो मान के चलो जिसके सामने आप दूसरे की बुराई कर रहे हो, आपकी बुराई वो पर्सन तीसरे के साथ में करेगा। बिकॉज इफ़ यू आर पार्टी टू समथिंग, यू विल बी मेड पार्टी टू फॉर अनदर थिंग। सो अवॉइड दैट। सो नाउ वॉट इज दी वाया मीडिया, द बेस्ट वे आउट इज प्लीज़ इन एनी हेल्दी रिलेशनशिप, इफ़ यू कैन प्रेज द पर्सन इन फ्रंट ऑफ द अदर पर्सन, उसके कोई भी एक पॉजिटिव एट्रीब्यूट, कुछ तो पॉजिटिव एट्रीब्यूट्स होंगे, दैट्स वाई योर फ्रेंडशिप इज देयर, दैट्स वाई योर रिलेशनशिप इज देयर। सो दोज पॉजिटिव एट्रीब्यूट्स मस्ट बी स्पोकन अबाउट इन फ्रंट ऑफ द थर्ड पर्सन। बिकॉज जब आप किसी और के सामने उसकी तारीफ कर रहे हो या उसके भी सामने किसी और के सामने कर रहे हो, आई द वेज आई द पर्सन इज इन फ्रंट ऑफ यू आर प्रेजिंग, और द पर्सन इज अवे फ्रॉम यू स्टिल यू आर प्रेजिंग, दैट्स अ रियल प्रेज। दैट इज वेयर यू आर माइन्यूटली वॉचिंग द एट्रीब्यूट एंड यू आर टॉकिंग अबाउट इट। ट्राई डूइंग दैट, इट वर्क्स वंडर्स, इट एक्चुअली डज। Now I move to the next point. Always make up after a argument. हमें नहीं पता किस पल रिश्ते हमसे कितनी जल्दी से दूर हो जाते हैं, और ये कोरोना की सेकेंड वेव ने हमें बहुत अच्छे से एहसास करवा दिया। हमें नहीं मालूम हमारा अगला पल क्या है, कब तक रंज रखोगे। अगर आपस में लड़ाई हुई है, इट्स अ साइन ऑफ हेल्दी रिलेशनशिप, प्लीज़ अंडरस्टैंड। अगर लड़े हो तो बात करके, कम्युनिकेट करके फिनिश इट ऑफ। सोने से पहले या तो माफ़ कर दो या माफ़ी मांग लो, नहीं तो खुद से कर लो। बिकॉज आप अपने आप को भी डिस्टर्ब करोगे और आप दूसरे पर्सन को भी डिस्टर्ब करोगे। सो ट्राई एंड मेक अप आफ्टर दी आर्ग्यूमेंट्स। नाउ आई मूव टू दी सेवेंथ पार्ट, विच इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट। ट्राई एंड सी योर फ्यूचर टुगेदर। एनी रिलेशनशिप व्हेन यू नो दैट हमने एक साथ ये करना है, और उसको जब आप अक्सर तसव्वुर करते हो, वो चीज़ें यूनिवर्स भी पूरा करता है। वी नो दैट यूनिवर्स वर्क्स हार्ड टू गेट दोज थिंग्स अकम्पलिश्ड, राइट? सो वर्क टुगेदर, सी योर फ्यूचर टुगेदर इन विच एवर फॉर्म इट इज़। फ्रेंडशिप्स में क्या हमारा फ्यूचर है? क्या हम हर साल मिलेंगे और हम हर साल मिलके खूब मस्ती मारेंगे? हम व्हाट विच एवर वेज, राइट? एंड इफ़ यू आर वर्किंग टुगेदर इन एन ऑर्गेनाइजेशन, आर वी गोइंग टू, व्हाट इज़ द फ्यूचर टुगेदर? आर वी गोइंग टू टेक दिस टू द नेक्स्ट लेवल एंड टू द नेक्स्ट लेवल? आर वी गोइंग टू मेक डिफरेंस इन द लाइव्स ऑफ सो मेनी पीपल विच आर अराउंड अस? सो दिस कैन बी वन आस्पेक्ट। नाउ आई मूव टू द लास्ट पॉइंट, एंड दिस इज़ द मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट, एंड दैट इज़ मैच्योरिटी। नाउ यू विल से मैच्योरिटी, यस। In any relationship, one person has to be a little more mature than the other. अब ज़रूरी नहीं इसका मतलब आप बोलो ठीक है जी, मैं आई एम द मैन ऑफ द हाउस, आई एम मच्योर, और आई एम द वुमेन ऑफ द हाउस, और आई एम एल्डर टू यू सो आई एम मच्योर। नो, इन एनी आस्पेक्ट वन ऑफ यू हैव टू बी मच्योर इनफ टू, वो कहते हैं ना कई बार कुनीन की गोली खानी पड़ती है, कड़वे घूंट पीने पड़ते हैं, कई बार थोड़ा सा करना पड़ता है, थोड़ा सा मच्योरिटी दिखा दो। अगर आप मैच्योरिटी दिखाओगे तो आने वाले टाइम में उसको समझ में तो आ जाएगा कि द अदर पर्सन वन पार्टनर, द अदर पर्सन इज़ मोर मच्योर देन मी। एंड मच्योरिटी किस में दिखाओगे? यू विल शो मच्योरिटी इन फॉरगिवनेस, इन पार्डनिंग, इन मेकिंग द अदर पर्सन अंडरस्टैंड, इन मेकिंग द अदर पर्सन अंडरस्टैंड एज टू वेयर द मच्योरिटी इज़ नीडेड। आपके एक्शंस शुड स्पीक लाउडर देन द वर्ड्स, सो शो थ्रू योर एक्शंस दैट यू आर मच्योर। आई नो ये बड़ी बड़ी बातें हैं, बोलने को बहुत अच्छी लगती हैं, सुनने को भी बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन जब इम्प्लीमेंटेशन आए तो वी आर एट अनदर लेवल। बट जब अकेले होगे, इन आठों पॉइंट्स में से देखना, क्या मैं कहीं कुछ हद तक कहीं कमज़ोर पड़ रही हूँ या पड़ रहा हूँ जिसकी वजह से ये इश्यूज़ आ रहे हैं? क्या मैं कुछ हद तक इनको इम्प्रूव कर सकता हूँ या कर सकती हूँ? आई एम श्योर यू विल बी सक्सेसफुल। सो थैंक यू सो वेरी मच for getting connected, and thank you so very much for being part of my journey. I don't have words. My gratitude, deepest of gratitude to each one of you. Next video aa raha hai numerology ke upar, aur bahut interesting facts and figures samajh mein aayenge, aur jin se related jo numbers hain aap unke naam likhna, uske baad unke bare mein sunna, aur fir ek mazak mein aur khushi mein hansi mein unki un qualities ke bare mein baat karna, और कहाँ इम्प्रूवमेंट चाहिए, लेट देम डिसाइड अपॉन इट। ऑल द बेस्ट, गॉड ब्लेस यू, स्टे अबंडेंट।